ये दोनों जॉइंट इसके सीपी नोजल जो है ये सारी बिल्कुल ओके है, कोई इशू नहीं है। फर्श के अंदर भी, दीवार के अंदर भी कोई साउंड नहीं है ऐसा। ऐसे मैं 1 बाय 1 सारे वाशरूम पहले भी चेक कर चुका हूँ, ठीक है। मैं आपको इसकी वीडियो भेज रहा हूँ कि आप किसी को अगर मुतमिन करना आपने तो कर दें। इसकी लाइनें तकरीबन सारी ठीक है, कोई इशू नहीं है। जितना आप कह रहे हैं टैंक एकदम खाली हो जाता है सर, इसका ये बहुत बड़ा साउंड होता है, शोर होता है। अगर कहीं पे कोई टैंक लीक हो रहा हो ना, उसके शर्लाटों की आवाज़ आती है स्टेथोस्कोप में ना, ये मैकेनिकल स्टेथोस्कोप है, बड़ा ये फिर इसकी चेकिंग है सारी। ये एक वाशरूम की आपको मैंने वीडियो भेज दी है सारी। इसका फर्श भी मैंने चेक कर लिया है, दीवारें